अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, मैं हूँ आपका होस्ट अज़हर मसूद। आज हम आए हैं सदर एक्सोटिक बर्ड मार्केट में। तो आए हम आपको मार्केट विज़िट कराते हैं। सबसे पहले नए आने वाले व्यूअर्स से दरख्वास्त है कि सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबा दें ताकि इस तरह के इंफॉर्मेटिव वीडियोज़ आप तक पहुँच सके। जैसा कि इस वक्त हम सदर एक्सोटिक बर्ड मार्केट में खड़े हैं, तो आए हम आपको मार्केट विज़िट कराते हैं। तो हम आए आज खान बर्ड में, जैसा कि आप मेरे साथ देख सकते हैं ये खान बर्ड मौजूद है रोज़ी खान बर्ड सेंटर में। सदर एक्सोटिक बर्ड मार्केट में तो हमारे साथ मौजूद है शिराज भाई। आए हम शिराज भाई से मुलाकात करते हैं और आपको प्राइस अपडेट करते हैं। अस्सलाम वालेकुम शिराज भाई। वालेकुम सलाम। शिराज भाई खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का करम है। और सब तबीयत ठीक है आपकी? अल्लाह का करम है। शिराज भाई आज क्या लेकर आए आप हमारे व्यूअर के लिए? यार हम लोगों ने माशाल्लाह से बड़े बर्ड्स में भी है, छोटे में भी है। अफ्रीकन ग्रे हो गया, अमेज़न हो गया, काकाटू हो गया, मकाओ हो गया, तमाम वैरायटियां माशाल्लाह हमारे पास पड़े हुए, भी आपको दिखाएंगे इंशाल्लाह। चले व्यूअर हम शुरू करते हैं वीडियो को, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा इंशाल्लाह। बहुत मजा आएगा। वालेकुम यार, ये मैंने अभी माशाल्लाह से अर्ली क्वीन मकाओ का 8 महीने का बच्चा लाया हुआ है, जो कि माशाल्लाह प्रॉपर टेम है, काफी खूबसूरत बोलता भी है और साइज भी माशाल्लाह इसका बहुत अच्छा है। ये बहुत कम आता है मकाओ, ये बहुत कम मकाओ में से एक शुमार होता है। अर्ली क्वीन का सीना रेड होता है, उसका चोंच व्हाइट होता है, ऊपर से ये ग्रीन और ब्लू मिक्स होता है। ब्लू गोल्ड भी आता है लेकिन ब्लू गोल्ड नहीं है, ये अर्ली क्वीन है माशाल्लाह। जैसे कि रेनबो कलर में मौजूद है। जी बिल्कुल, रेनबो कलर है माशाल्लाह से मकाओ आया हो माशाल्लाह। इसके अलावा और भी बहुत सारे खूबसूरत कलर है हमारे पास मौजूद है। तो शिराज भाई इसकी क्या डिमांड है वैसे आपके मार्केट में? इसकी तो वैसे डिमांड हम लोगों ने 7.5 लाख रुपए रखा हुआ है, लेकिन व्यूअर्स के लिए इंशाल्लाह 7 तक हो जाएगा। 7 तक हो जाएगा? जी बिल्कुल, 7 तक हो जाएगा। शिराज भाई इसके डीएनए तो 1 साल के बाद होता है? इसका डीएनए मेरे पास पड़ा हुआ है, ये मेल है, 100% मेल है। 100% मेल है, इसके डीएनए आपके पास मौजूद है? जी बिल्कुल। ये व्यूअर जैसा कि आप देख सकते हैं इस वक्त मेरे हाथ में मौजूद है। ये देखें, ये मेरे हाथ में मौजूद है। नहीं, ये देखें व्यूअर, जैसा कि हम लेके खड़े हैं मेरे हाथ में मौजूद है। ये शिराज भाई इसके साथ एक और मेरे हाथ में बर्ड मौजूद है, ये कौन सी ब्रीड है? यार ये टाइटोन काकाटू का मेल पड़ा हुआ है माशाल्लाह से, काफी खूबसूरत दाना है और बोलता भी है, लेकिन ये बच्चा है, बड़ा नहीं है। 8 से 9 महीने का बच्चा है ये टाइटोन काकाटू का माशाल्लाह। ये 8 से 9 महीने का काकाटू का बच्चा है ये? जी बिल्कुल माशाल्लाह से 8 से 9 महीने का ग्रेडर सल्फर काकाटू का बच्चा है। तो शायद भाई इसकी क्या डिमांड है काकाटू? मुझे तो आप कार्ड नहीं ले, पुराना कार्ड था वो नहीं अटैक कर लेता है। शायद भाई इसकी क्या डिमांड है? इसका तो वैसे 350 है, लेकिन मुश्किल इंशाल्लाह 340 तक 330 तक हो जाएगा। 330 तक हो जाएगा। शायद भाई जैसा कहते हैं ना फुल जंबो साइज, ये फुल जंबो साइज में शायद भाई के पास मौजूद है बर्ड। ये व्यूअर जैसा कि आप देख सकते हैं, ये मेरे हाथ में मकाओ भी एक मौजूद है। शिराज भाई जी, शिराज भाई ये जो आप मकाओ दिखा रहे हैं ये कौन सी ब्रीड है? यार ये मेरे पास ग्रीन विंग मकाओ का एक 10 महीने का पट्टा चढ़ा हुआ है माशाल्लाह से, परफॉर्मेंस के बाकी टेम दाना है, बहुत अच्छा दाना है, बोलता भी है माशाल्लाह से। शिराज भाई माशाल्लाह काफी बड़े साइज में है, क्या बिग जंबो साइज में मकाओ है? साइज तो माशाल्लाह इसका और बढ़ेगा, तो बच्चा है यार, अभी 10 महीने का है, तो साइज निकलेगा इसका। ये जंबो साइज का मकाओ है यानी कि? जी बिल्कुल माशाल्लाह जम्बो साइज का मकाओ है, ग्रीन विंग मकाओ खिलाता है। अच्छा, ग्रीन विंग मकाओ? जी बिल्कुल ग्रीन विंग। शिराज भाई इसकी क्या डिमांड है वैसे मार्केट में? इसकी डिमांड तो वैसे 380 है, लेकिन विवर्स की इंशाल्लाह 360 तक करवा देंगे इंशाल्लाह। 360 के हो जाएंगे व्यूअर के? जी बिल्कुल 360 का। शिराज भाई माशाल्लाह सबसे खूबसूरत बर्ड आपके शॉप पे मौजूद है, जैसा कि हम देख सकते हैं। ये व्यूअर देखें, सबसे खूबसूरत बर्ड मकाओ फुल जंबो साइज में, 10 महीने का पट्टा, रिंग नेक का पट्टा है ये। इसमें रिंग भी पहनी हुई है मकाओ ने। शिराज भाई ये मेल है? जी यार मेल है ये माशाल्लाह, मेल। इसका फीमेल भी मेरे पास पड़ा हुआ है, ये तो मेल है, इसका फीमेल भी है मेरे पास। फीमेल भी मौजूद है? जी बिल्कुल फीमेल भी मौजूद है। शिराज भाई माशाल्लाह काफी खूबसूरत, काफी अच्छे साइज में मौजूद है ये। शिराज भाई इसके डीएनए तो इसका यार फिलहाल नहीं है, बच्चा है, डीएनए तो बच्चों का नहीं होता है, 1 साल के बाद तो डीएनए आ जाएगा इंशाल्लाह। मेल है, बाकी गारंटी का मेल है। गारंटी का मेल है ये? जी बिल्कुल। ये व्यूअर जैसा कि इस वक्त हम शिराज भाई रोजी खान बर्ड पर मौजूद है और ये हमें मकाओ को दिखा रहे थे।
बस मेल तो आया पाया हुआ है, मोहम्मद तकरीबन 4 से 4.5 साल का मेल है, ब्रीडर डीएनए के साथ टॉकिंग करता हुआ मेल है। शहजाद भाई इसके डीएनए मौजूद है? जी बिल्कुल डीएनए के साथ है माशाल्लाह, बड़ा मेल है, ब्रीडिंग की गारंटी मिलेगी और टॉकिंग का भी गारंटी मिलेगा, प्रॉपर टेम दाना है माशाल्लाह, बोलता हुआ दाना है। माशाल्लाह माशाल्लाह। शहजाद भाई माशाल्लाह है तो बहुत खूबसूरत चीज़ है, जैसा कि हम देख सकते हैं इसको व्यूअर आप। तो शहजाद भाई इसकी डिमांड क्या है? यार इसके ऐसे तो हम लोगों ने डिमांड रखा हुआ है 1 लाख रुपए, लेकिन व्यूअर्स के लिए 90,000 तक हो जाएगा इंशाल्लाह। शहजाद भाई माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत बर्ड है ये, जैसा कि व्यूअर आप देख सकते हैं, ये मेरे हाथ पे मौजूद है, हैंडटेम बर्ड है, फुल एक्सोटिक बर्ड है ये। शहजाद भाई इसके अलावा और कौन सी ब्रीड आपके पास मौजूद इसके है? अलावा मैं आपको अफ्रीकन ग्रे के कुछ ब्रीडर पेयर दिखाऊंगा और अमेजोन के, मून पैरेट के, लोरी के, मैं सब तमाम आपको अभी दिखाऊंगा, ब्रीडर जो पेयर मेरे पास पड़े हैं आपको दिखाऊंगा इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। चलें शहजाद भाई वीडियो। शहजाद भाई आप क्या लेकर आए हैं व्यूअर के लिए? यार ये अफ्रीकन ग्रे का मेरे पास ब्रीडर पेयर पड़ा हुआ डीएनए के साथ है माशाल्लाह, बड़ा पेयर है, ब्रीड की गारंटी के साथ मिलेगा। शहजाद भाई इसकी डिमांड क्या है? इसके डिमांड को हम लोगों ने वैसे 190 रखा हुआ है, रिवर्स के लिए 180 तक हो जाएगा इंशाल्लाह। ये व्यूअर जैसा कि इस वक्त हम सदर बर्ड मार्केट में मौजूद है, रोजी खान बर्ड में, तो सिराज भाई हमारे साथ अपडेट कर रहे हैं आपको प्राइस से। शहजाद भाई ये कौन सी ब्रीड है? ये भी अफ्रीकन ग्रे का मेरे पास 11 से 12 महीने यानी 1 साल का पट्टा है, टॉकिंग करता हुआ जाना है, हैंड टेम है, लेकिन इसके पर पूरे हैं थोड़े। पर पूरे है। और उसके साथ जो शहजाद भाई रखे हुए हैं? इसके साथ जो रखे हुआ ये भी अफ्रीकन ग्रे का ब्रीडर पेयर है, ब्रीड करता हुआ बड़ा पेयर है, डीएनए के साथ मिलेगा इंशाल्लाह। शहजाद भाई इसकी डिमांड क्या है? 180 डिमांड है, डिमांड सबकी प्राइस एक ही डिमांड है, कोई फर्क नहीं है डिमांड में। मेरे पास ग्रे के 10-12 पेयर पड़े और सारे ब्रीडर पेयर है। सारे ब्रीडर पेयर पड़े हुए। शहजाद भाई इसके साथ एक ये रखे गए मेल्स, ये कौन सा ब्रीड है? ये येलो क्राउन अमेजोन का फीमेल है, उसका मेल भी पड़ा हुआ है मेरे पास, येलो क्राउन का मेरे पास पूरा पेयर पड़ा हुआ है, ब्रीड करता हुआ बड़ा पेयर है मेरे पास येलो क्राउन अमेजोन का। शहजाद भाई इसकी क्या डिमांड है मार्केट में? इसका 180 का डिमांड है, 170 तक हो जाएगा 10 के लिए। पेयर के जी बिल्कुल। शहजाद भाई इसके भी डीएनए मौजूद है आपके पास? जी बिल्कुल डीएनए के साथ है माशाल्लाह, तमाम डीएनए मिलेगा आपको, तमाम एक ही चीज है। जो मैंने आपको 2 पेयर दिखाए थे, ये भी वही पेयर में एक पेयर है, 3 पेयर होगा। ये भी ब्रीडर पेयर है, ब्रीड की गारंटी के साथ है, और इसके बराबर में भी एक पेयर पड़ा हुआ है, वो भी ब्रीडर पेयर डीएनए टेस्ट के साथ है, सारे ब्रीडर जोड़े माशाल्लाह। शहजाद भाई इनकी डिमांड क्या है वैसे? 180 डिमांड है, तमाम एक ही चीज है, कोई फर्क नहीं है इन चीजों में, एक ही उम्र के दाने हैं, सारे माशाल्लाह फर्स्ट ब्रीड करते हुए पेयर है। फर्स्ट ब्रीडिंग है? जी बिल्कुल फर्स्ट ब्रीडिंग है माशाल्लाह। शहजाद भाई जैसा कि ये रखा हुआ है, ये कौन सी ब्रीड है शहजाद भाई? ये भी येलो क्राउन अमेजोन है, जो मैंने आपको अभी दिखाया हुआ था ना, सिंगल जो बाहर पड़ा हुआ था, उसका एक सिंगल ये पड़ा हुआ, ये फीमेल है, जो पहले था वो मेल था। ये भी पूरा पेयर है येलो क्राउन का माशाल्लाह, ब्रीडर पेयर है, ब्रीड करता हुआ पेयर है, बिल्कुल गारंटी के साथ, डीएनए टेस्ट शॉप पर आ सकता है। शहजाद भाई ये कौन सी ब्रीड है? ये स्केली ब्रेस्टेड ऑलिव ग्रीन लोरी का ब्रीडर पेयर है, डीएनए के साथ है, बड़ा पेयर है माशाल्लाह। शहजाद भाई इसकी क्या डिमांड है? इसकी डिमांड 120 है। शहजाद भाई इसके साथ जो रखे हुए ये कौन से है? ये ब्लू मून का बड़ा पेयर है, ब्रीडर है, डीएनए के साथ है माशाल्लाह, ब्रीड करता हुआ पेयर है ब्लू मून का, और माशाल्लाह इसने से पहले ब्रीड किया हुआ है, ब्लू मून पैरेड है। ये सेकंड ब्रीड पर है? जी बिल्कुल। जी शहजाद भाई इसकी डिमांड क्या है वैसे मार्केट में? मार्केट में तो 35,000 रुपये डिमांड है, 35 से 40,000, लेकिन व्यूअर्स के लिए कोई गुंजाइश हो सकता है इंशाल्लाह। व्यूअर के लिए गुंजाइश हो जाएगा। शहजाद भाई आप अपना शॉप नंबर बताएंगे? जी जी क्यों नहीं बताएंगे यार, शॉप नंबर G16 कराची सदर इम्प्रेस मार्केट, इम्प्रेस यू प्लाजा के नीचे, आजम खान बर्ड्स। शहजाद भाई इसके साथ एक ग्रीन मोम पड़ा हुआ है, इसकी क्या डिमांड है? यार ये भी ग्रीन मून का ब्रीडर पेयर है, ब्रीड करता हुआ माशाल्लाह, बड़ा पेयर है, डीएनए के साथ मिलेगा, ये भी 35 का मिल जाएगा। व्यूअर के लिए गुंजाइश है? इंशाल्लाह हो जाएगा, अल्लाह खैर करेगा। और इसके साथ ये देखिए, ये येलो मून का पेयर पड़ा हुआ, ब्रीडर ब्रीड करता हुआ माशाल्लाह, जो ग्रीन और ब्लू दिखाया था, और इसमें ये येलो है, येलो मून का भी माशाल्लाह पूरा ब्रीडर पेयर है, ब्रीड करता हुआ पेयर है, गारंटी के साथ मिलेगा, डीएनए टेस्ट के साथ है माशाल्लाह। शहजाद भाई इसकी डिमांड क्या है वैसे? येलो मून 110 का पेयर पड़ेगा, 1,10,000 रुपये का। तो शहजाद भाई इसमें कोई गुंजाइश हो सकती है? जी बिल्कुल हो जाएगा इंशाल्लाह, अल्लाह खैर करेगा, व्यूअर्स के लिए गुंजाइश हो जाएगा, हर चीज में हो जाएगा, हर चीज में गुंजाइश है व्यूअर के लिए। जी बिल्कुल। बहुत शुक्रिया शहजाद और भाई। ये देखेंगे माशाल्लाह ब्लू रिंगनेक का पेयर पड़ा हुआ है, ब्लू रिंगनेक के पट्टे हैं मेरे पास, लोकल पट्टे हैं, कराची ब्रीड के पट्टे हैं माशाल्लाह। शहजाद भाई इसकी डिमांड क्या है वैसे? ब्लू रिंगनेक का 60,000 रुपये डिमांड है। जी बिल्कुल 60,000 डिमांड है। शहजाद भाई इसमें कोई ज्यादा नहीं है ये? नहीं अल्लाह खैर करेगा यार, ऐसा गलत रेट बताते नहीं हम लोग। बहुत शुक्रिया शहजाद भाई। शहजाद भाई ये जो पड़े हुए ये कौन से है? यार ये सनकिनोर का मेरे पास पेयर पड़ा हुआ है, 1 साल से पट्टे हैं सनकिनोर के, मेल फीमेल डीएनए के साथ है, 1 साल के पट्टे हैं सनकिनोर के, ये पूरा पेयर है माशाल्लाह, 1 साल के पट्टे हैं। शहजाद भाई माशाल्लाह ये काफी हेल्थी पट्टे हैं, ऐसे तो हमने मार्केट में नहीं देखा इतने खूबसूरत और हेल्थी पट्टे हैं। इसकी क्या डिमांड है वैसे मार्केट में? वैसे डिमांड उसका 90 है, बस के लिए 80 तक हो जाएगा इंशाल्लाह।
80,000 तक डिमांड हो जाएगा। बाकी ब्रीडिंग का मेरा गारंटी होगा 2 साल के बाद, क्योंकि ये 3 साल में तैयार हो जाता है, अपने आप को बिल्कुल तैयार कर देता है। इस वक्त ये साल के पट्टे हैं, ये 1 साल के पट्टे डीएनए के साथ मिलेगा। डीएनए के साथ है ये व्यूअर। जैसा कि हम सिराज भाई के साथ खड़े हैं, ये सन करोड़ के पट्टे हैं। आपके लिए सिराज भाई सिर्फ 80,000 रुपये लगाएंगे 80 के। सिराज भाई ये कौन सी ब्रीड है? यार ये लेस्बियन रिंगनेक की फीमेल पड़ी है मेरे पास, ब्रीड करता हुआ बड़ी फीमेल है। इसका मेल मैंने 2 दिन पहले दिया हुआ था। लेस्बियन रिंगनेक का खाली फीमेल पड़ा मेरे पास। सिराज भाई ये एक्सोटिक यानी कि हट कर मिट्टू में कहलाते हैं, यानी कि पैरोट में थोड़ा सा हट कर है। यार बहुत कम आता है ये, दरअसल बहुत कम ब्रीड में आता है, बहुत कम आता है। बाहर का ब्रीड है, ये लोकल नहीं है, इम्पोर्टेड है, बाहर का दाना है, लेकिन बहुत कम आता है। मेरे पास काफी पुराना दाना आया हुआ है, ये 6-7 साल पुराना दाना है। बड़ी फीमेल है ये माशाल्लाह। माशाल्लाह। सिराज भाई इसकी डिमांड क्या है मार्केट में? 35,000 रुपये डिमांड है, क्यों नहीं है? इतना कम सिराज भाई मार्केट के अंदर? यार हम लोग होलसेल काम करते हैं, एक दिन में काम नहीं करते माशाल्लाह। हमारे पास हर वैरायटी आता है, हर दिन आता है माशाल्लाह। सिराज भाई इसमें क्या गुंजाइश हो जाएगी व्यूअर के लिए? ये बिल्कुल मुनासिब रेट है, इसमें कोई गुंजाइश नहीं हो सकता। इसमें होता है उसमें कर लेता है, इसमें बिल्कुल नहीं होगा, इसमें नाराज ये नहीं है। 35,000 रुपये फाइनल है 35 के। जी बिल्कुल फाइनल 35। ये व्यूअर जैसा कि इस वक्त हम सिराज भाई के साथ मौजूद है। जी सिराज भाई ये कौन सी ब्रीड है सिराज भाई? यार ये रोजिला का मेरे पास ब्रीडर पेयर पड़ा हुआ है, जो रेड में है ये मेल है, और जो लोटिनो रोजिला है, ये जो लोटिनो कलर है ना, ये इसका फीमेल है। और माशाल्लाह बिल्कुल ब्रीडर पेयर है, ब्रीड की गारंटी के साथ मिलेगा। सिराज भाई वैसे इसकी क्या डिमांड है मार्केट के अंदर? मार्केट डिमांड तो 60,000 है, लेकिन रिवर्स के लिए इंशाल्लाह गुंजाइश हो जाएगा। गुंजाइश हो जाएगा। सिराज भाई इसके डीएनए मौजूद है आपके पास? जी बिल्कुल डीएनए के साथ है माशाल्लाह, हर चीज डीएनए के साथ है। डीएनए के बगैर हम काम नहीं करते हैं। बहुत अच्छी बात है सिराज भाई माशाल्लाह, बहुत अच्छी। ये आप जैसे व्यूअर देख सकते हैं, ये हम रोजी खान बर्ड मार्केट में मौजूद हैं और ये हमें अपने बर्ड दिखा रहे हैं, प्राइस अपडेट कर रहे हैं। सिराज भाई ये तो रेड आई में मौजूद है फीमेल। फीमेल लोटिनो रोजिला है, जो मेल है कॉमन रेड रोजिला है। और आई रेड है? जी बिल्कुल रेड आई देख रहे हैं, बिल्कुल रेड आई है इसकी। जी बिल्कुल सिराज भाई ये बिल्कुल रेड आई में मौजूद है। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह नजर बद से बचाए। मेल पड़ा हुआ है यार, ये मेरे पास अलेक्जेंडर का मेल पड़ा हुआ है, और माशाल्लाह बड़ा मेल है, ब्रीड करता हुआ मेल है, और ब्रीड या गारंटी के साथ मिले, किसी भी वर्ष को लगाना। फीमेल के लिए बहुत अच्छा मेल है माशाल्लाह। यार इसकी वैसे क्या डिमांड है? यार की डिमांड तो वैसे हम लोगों ने रखा हुआ है 28,000, लेकिन रिवर्स के लिए इंशाल्लाह 25 तक हो जाएगा। 25 तक हो जाएगा। यार इसकी एज क्या है? इसकी एज तकरीबन 2.5 से 3 साल है, यानी कि फुल ब्रीड पर मौजूद है ये? जी बिल्कुल फुल ब्रीड पर मौजूद है माशाल्लाह। माशाल्लाह माशाल्लाह। ये व्यूअर जैसा कि हम इस वक्त सिराज भाई के साथ खड़े रोजी खान बर्ड पर, तो आए हम आपको प्राइस अपडेट करते हैं। सिराज भाई ये कौन सी ब्रीड है? यार ये भी वो अलेक्जेंडर का ही मेल है माशाल्लाह, ये भी 2.5 से 3 साल का ब्रीडर मेल है, बड़ा मेल है, दोनों एक ही चीज है। सिराज भाई ये सिर्फ मेल है या हैंड टेम भी है? नहीं यार, ये मेल है ब्रीडिंग के लिए, हैंड टेम नहीं है। हैंड टेम नहीं है, टॉकिंग पे भी नहीं होगा ये? नहीं, टॉकिंग पर हल्का हल्का है, लेकिन ये ब्रीडिंग के लिए माशाल्लाह बहुत अच्छा है। ब्रीडर पे बहुत अच्छा है। सिराज भाई इसकी क्या डिमांड है वैसे? एक ही डिमांड है 25,000 व्यूअर के लिए? जी बिल्कुल, वैसे 30,000 है। वैसे 30 अस्सलाम वालेकुम सिराज भाई, ये क्या लेकर आप मार्केट में इस वक्त मौजूद है? वालेकुम यार, ये अलेक्जेंडर के बच्चे आए हुए माशाल्लाह से, घर के ब्रीड है माशाल्लाह, बहुत अच्छे बच्चे हैं। 2 टाइम फीड पर है, बाकी लोकल ब्रीड है, कराची का ब्रीड है माशाल्लाह। सारे फीड पर है, ये देख सकते हैं आप। दाना माशाल्लाह फीड खुद ही मांग रहे हैं, देखें सारे खुद ही आ रहे हैं फीड मांगने के लिए। सिराज भाई माशाल्लाह ये सब जो आपने मेल दिखाया था उसी के ये सारे पट हैं? नहीं, उसके नहीं है मेरे पास। इसके अलावा घर में ब्रीडर पूरा कॉलोनी रखा हुआ है मैंने, काफी मेरे पास पेयर पड़े हुए हैं, पहाड़ी के बड़े जोड़े पड़े हुए माशाल्लाह से 20 से 30 जोड़े पड़े हुए हैं। तो सिराज भाई इसकी क्या डिमांड है वैसे मार्केट में? मार्केट में तो इसका 13 साढ़े 13 है, लेकिन उसके इंशाल्लाह 11,500 तक हो जाएगा बच्चों। जंबो साइज के सिराज भाई इसकी एज क्या है? यार ये तकरीबन अभी 25 से 20 दिन के बच्चे हैं, कश्मीरी अलेक्जेंडर के हैं, काफी खूबसूरत बच्चे हैं, और माशाल्लाह बहुत अच्छे बच्चे हैं। लोकल ब्रीड के, कराची का, मेरे अपने नाजमाबाद का ब्रीड है, मेरे घर में अपना ब्रीड करवाया। आपके फार्म हाउस को विजिट करना चाहे तो कहाँ पर है सिराज भाई? नाजमाबाद पर है, नाजमाबाद। नाजमाबाद में आपका फार्म हाउस है? जी बिल्कुल। ये व्यूअर जैसा कि आप देख सकते हैं, ये सारे अलेक्जेंडर के बच्चे माशाल्लाह। ये देखें, ये देखें कैसे फीड के लिए ये आ रहे हैं। सब होम फीड पर, 2 टाइम फीड पर मौजूद है सिराज भाई के पास। ये देखें, कोई बच्चा भी इसमें कमजोर नहीं है माशाल्लाह, सब सेहतमंद है माशाल्लाह, सब खूबसूरत है, और सब जंबो साइज में मौजूद है, जैसा कि हम यहाँ पर मौजूद है सिराज भाई के साथ। ये देखें
ये देखें सारे बच्चे माशाल्लाह हेल्थी जी हैं। शराज भाई, ये जो आप हमारे व्यूवर को दिखा रहे हैं, ये कौन सी ब्रीड है? यार ये एग्जीबिशन का मेरे पास एक पेयर पड़ा हुआ है, एग्जीबिशन बजरी में माशाल्लाह बड़ा पेयर है, काफी बेहतरीन पेयर है। जो ब्लू चोंच में है, जो ब्लू नाक है ना, ये मेल है, और जो व्हाइट नाक का है ये फीमेल है, और पूरा माशाल्लाह से तैयार पेयर है, ब्रीडर पेयर है माशाल्लाह। शराज भाई, इसमें मेल फीमेल की पहचान कैसे होती है? यार फीमेल का जो नाक होता है ना ये व्हाइट होता है, और जो मेल का नाक होता है ना, जो मेल का ब्लू होता है, मेल का नाक आप देख सकते हैं बिल्कुल ब्लू कलर में आता है। जी देखिए शराज भाई, जैसा कि हम देख रहे हैं, ये ब्लू और व्हाइट में मौजूद है। शराज भाई, ये एग्जीबिशन पीस है। एग्जीबिशन अंडर साइज में माशाल्लाह काफी बेहतरीन पेयर है, ब्रीड करता हुआ पेयर है, बड़ा पेयर है, और ये फर्स्ट ब्रीड करेगा। फर्स्ट ब्रीड करेगा। फर्स्ट शराज भाई, इसकी क्या डिमांड है वैसे आप मार्केट में कर रहे हैं? मार्केट डिमांड तो 12,000 है, यूएस के लिए इंशाल्लाह 10 तक हो जाएगा। 10K हो जाएंगे। जी बिल्कुल 10 तक हो जाएगा इंशाल्लाह। शराज भाई माशाल्लाह, जैसा कि मैं खुद देख रहा हूँ, बहुत ही जंबो साइज में मौजूद है आपके पास। तकरीबन हर परिंदा माशाल्लाह माशाल्लाह सब जंबो साइज में मौजूद है। अच्छे से अच्छे परिंदे आपके पास मौजूद है। जी बिल्कुल माशाल्लाह, मैं दरअसल 2 नंबर काम करता नहीं हूँ। जी शराज भाई, इस कॉकटेल की कॉकटेल कौन सा है ये? यार ये मेरे पास क्रीमिनो पाइट कॉकटेल का एक पेयर पड़ा हुआ ब्रीडर माशाल्लाह, इससे मेरे पास अंडे बच्चे भी किए हुए थे इससे पहले, और अभी दोबारा इसने अंडे भी दिए हुए माशाल्लाह। ये मटकी में आप देख सकते हैं, इसने अंडे भी दिए हुए मेरे पास माशाल्लाह। जी बिल्कुल शराज भाई, नजर आ रहे हैं, अंडे भी मौजूद है। शराज भाई, प्रीमियम ब्रीडर की क्या डिमांड है मार्केट में? वैसे मार्केट डिमांड तो 7,000 रुपये, लेकिन मैं व्यूअर्स के लिए इंशाल्लाह 6 तक करवा दूंगा, और माशाल्लाह बहुत अच्छा जोड़ा है। बिल्कुल देखने में शराज भाई एकदम हेल्थी है। शायद भी व्यूवर के लिए 6 हो जाएंगे, तो आप अपना लोकेशन दोबारा शेयर कर दें। जी बिल्कुल, व्यूअर्स के लिए 6 हो जाएंगे, और मेरा लोकेशन मैंने आपको बताया था, कराची सदर इम्प्रेस न्यू प्लाजा, शॉप नंबर G16, रोजी खान बर्ड्स और आजम खान बर्ड्स के नाम से आएगा। शराज भाई, इसके बराबर में एक पहाड़ी की, शराज भाई आप अपना मोबाइल नंबर शेयर करेंगे? जी मोबाइल नंबर माशाल्लाह ये कार्ड पे लिखा हुआ मेरे भाई का, आजम खान, और आप देख सकते हैं माशाल्लाह दोनों नंबर है, 0 आखिरी में 90 वाला भी है और 664 वाला भी है, दोनों व्हाट्सएप पर है। दोनों व्हाट्सएप पर मौजूद है। जी बिल्कुल। शराज भाई, वैसे ये मकाओ तो मुझे बहुत पसंद आया है, ये व्यूवर के लिए क्या गुंजाइश हो जाएगी? इंशाल्लाह व्यूअर्स के लिए हो जाएगा, 7.5 का तो डिमांड है, इंशाल्लाह 7:30 तक 7:20 तक इंशाल्लाह हो जाएगा। 7:20 तक हो जाएगा। ये फुल जंबो साइज में व्यूवर, जैसा कि आप देख सकते हैं माशाल्लाह, ये फुल जंबो साइज में लॉन्ग टेल में मौजूद है। बहुत शुक्रिया शराज भाई, जज़ाकल्लाह। अल्लाह आपके शौक को, अल्लाह आपके कारोबार को नजर बद से बचाए। माशाल्लाह बहुत अच्छा आपने कोऑपरेट किया। ये व्यूवर जैसा कि हमारे साथ शराज भाई मौजूद है, इनके पास हर किस्म के शराज भाई बर्ड मौजूद होते हैं आपके फार्म हाउस पर। जी बिल्कुल माशाल्लाह से, किसी भी भाई को कोई भी बर्ड चाहिए हो, खाली हमें ऑर्डर दें, इंशाल्लाह मिल जाएगा। तो आप बाहर से भी डिलीवर करते हैं पाकिस्तान से? यार बाहर से तो इम्पोर्ट बंद है, लेकिन यही हमारे पास माशाल्लाह वैरायटी पड़े हुए, पाकिस्तान भरा हुआ है चीज़ से, यार टेंशन नहीं लिया करो, किसी भी वक्त कोई भी चीज़ चाहिए सिर्फ रब्ता कर सकते हैं हमारे से इंशाल्लाह। ये व्यूवर जैसा कि आप मोबाइल में इस वक्त देख सकते हैं, अपने आपके मोबाइल स्क्रीन पर देख रहे होंगे आप, शराज भाई का ये नंबर है, दोनों व्हाट्सएप पे मौजूद है, तो आप किसी भी वक्त शराज भाई से रब्ता कर सकते हैं। शराज भाई का ये मोबाइल नंबर है। बहुत शुक्रिया शराज भाई, जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया।